कफ सिरप पीकर लोग नशा क्यों करते हैं? सच सुन के आप हैरान रह जाओगे। ये मजाक नहीं है। कुछ कफ सिरप्स में कोडीन या डेक्स्ट्रोमेथोफेन होते हैं जो लोग नशा के लिए यूज करते हैं। डॉक्टर के सलाह के बिना ज्यादा मात्रा में लेने से चक्कर, ज्यादा नींद, सांस की दिक्कत और एडिक्शन तक हो सकता है। सिर्फ खांसी के लिए बनी ये दवा गलत यूज से बॉडी को नुकसान पहुंच सकता है। हर कफ सिरप सेफ नहीं होता। यूज करो सिर्फ डॉक्टर की सलाह से। और सही मेडिसिन जानकारी के लिए स्वस्थ बात को सब्सक्राइब करो।